एक सहाबी आए, या रसूलुल्लाह आपके लिए जोड़ा लाया हूं, आपको पहनाना है। आपने कहा कितने में लिया? तो कहने लगे या रसूलुल्लाह 27 ऊंट दे के जोड़ा खरीदा है। 27 ऊंट यानी पाकिस्तान का 54 लाख, 54 लाख का। रेशमी नहीं था, वरना तो पहनते ही नहीं, रेशमी नहीं था। उसमें क्या काम हुआ था वल्लाहु आलम। आपने ये नहीं कहा मैं नहीं पहनता, ले जाओ, इसराफ है। आपने पहना, थोड़ी देर उसको पहन के बैठे, फिर उतार के आगे दे दिया। अपनी उम्मत के मालदारों को भी रास्ता दे दिया। ये सुन्नत नहीं, इजाजत है। कोई अगर अच्छा लिबास पहने, कोई अच्छी गाड़ी रखे, तो उस पर फतवे ना